चैनल पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत है और मेरी तरफ से आप सबके लिए बहुत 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 सारा प्यार। और मैं आज एक रिक्वेस्टेड वीडियो लेके आ गई हूँ, स्नीजिंग चैलेंज पार्ट 2। पहले भी एक वीडियो किया था लेकिन वो पेपर से किया था, और आज मैं करने वाली हूँ ये है रेड चिली पाउडर। तो आज मैं इससे स्नीजिंग वीडियो करने वाली हूँ, और स्नीजिंग वीडियो पार्ट 2 का रिक्वेस्ट आया था तो इसलिए मैं वीडियो कर रही हूँ। लेकिन ये चिली पाउडर से नहीं आया था रिक्वेस्ट, चिली पाउडर से मैं खुद कर रही हूँ, देखना चाहती हूँ क्या होता है। तो मुझे तो इसके बारे में कुछ भी आइडिया नहीं है, इससे स्नीजिंग होता है या नहीं ये भी नहीं पता, या सिर्फ जलता है, क्या होने वाला है मुझे नहीं पता। तो डर भी लग रहा है थोड़ा थोड़ा, क्या करें, चैलेंज तो करना पड़ेगा। अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और मुझे सपोर्ट कीजिए। तो ज्यादा बक बक करके आपका दिमाग नहीं खाऊंगी मैं, चलिए वीडियो शुरू करते हैं। मुझे तो चिली पाउडर देख के ही डर लग रहा है, क्या होने वाला है मेरे साथ पता नहीं। ये पाउडर अच्छे ब्रांड का है फिर भी कुछ नहीं हो रहा। कुछ भी नहीं हो रहा है। थोड़ा सा नाक में लगा के देखती हूँ। देखिए डर लग रहा है। बहुत ज्यादा जल रहा है, ठीक नहीं आ रहा, बहुत ज्यादा जल रहा है। थोड़ा और लगाती हूँ, शायद ठीक आ जाए।
पूरा मुंह जल रहा है। एक ही हुआ बस, और नहीं आ रहा। लोग कैसे कैसे कर लेते हैं पता नहीं। सिर्फ नाक जल रहा है और कुछ नहीं हो रहा। नहीं हो रहा। और एक बार ट्राई करूंगी, अगर नहीं हुआ तो वीडियो यहीं पे एंड करूंगी, ठीक है। लास्ट बार ट्राई करूंगी। नहीं होगा, सिर्फ नाक जल रहा है। चलिए वीडियो यहीं पे एंड करती हूँ, फिर मिलेंगे नई कोई चैलेंजिंग वीडियो लेके। बाय बाय।